आपकी मशीनें अक्सर आवाज़ें करती है, अक्सर शोर शराबे करती है। वजह क्या होती है? देखें, मशीन चल रही है, शोर शराबा कर रही है, भारी चल रही है, वजह क्या होती है? यहाँ अंदर जो है मट्टी डस जाती है, ऑयल नहीं डलता, जाम हो जाती है कुंडी इसकी, और ये लीवर जो है आवाज़ करता है। इसके लिए आपने इस होल के अंदर ऑयलिंग करनी है, और इधर स्क्रू के आसपास आपने ऑयलिंग कर देनी है। इसके बाद आपने मशीन को चलाना है, और इसकी केयरिंग के लिए एक कवर मिलता है, ये वाला। ये कवर आपने ले लेना है किसी भी शॉप से, 10-15 रुपए का मिल जाता है, 20 रुपए का, और ये आपने इस तरह से लगा देना है। उसके बाद आपकी मशीन जो 15-20 दिन में ऑयलिंग की जरूरत पड़ती थी, आपको 6 महीने में ऑयलिंग की जरूरत पड़ेगी। और उस ऑयलिंग के बाद आपकी मशीन जो है, ये देखें, बिल्कुल बेआवाज सुन हो जाएगी और बेआवाज पानी की तरह चलने लगेगी।